Hello friends, how are you doing? Hope you all are fine. I'm Sheikh FARZAN Ali with a new video. Friends, our today's video is on the fourth unit of Nightingale and the Rose. So friends, as you know that this chapter is prescribed for the second year student of CHSE Odisha board. So friends, before this particular video, we have discussed Unit 1, Unit 2 and Unit 3 and different 3 videos. So friends, आज देखिबा ए यूनिट रे हमें कौन डिस्कशन करिबा एंड पूर्व हमें कौन डिस्कशन करितलु सेटा टिके जानिबा एंड हमें पूर्व जो यूनिट मानकर डिस्कशन करितलु पूर्व वीडियो मानकर जो डिस्कशन करितलु कि ए चैप्टर रे गोटे यंग स्टूडेंट अछि जे कि फिलॉसफी क्लास रो स्टूडेंट जे कांदुछि बिकॉज तार कांदिवार मुख्य कारण होछि गोटे रोज गोलाप फूल पई से कांदुछि कहीं ना तार बिलवेड जी थिले तार प्रियतमा जी थिले ताको डिमांड करथिले कि से जदि नाली गोलाप फूल आनी कि दबो से निश्चित भाव में ता सहित डांस करिवो तो पिलाटाको संपूर्ण गार्डन रे तार कोनोसी गोटे रोज रेड रोज मिलु नथिला सेति से पिलाटी कांदुथिला तो पिलार कांदिबाटा देखिकी जो नाइटिंगेल थिला से संपूर्ण भाव में प्रभावित हो गला एंड नाइटिंगेल डिसाइड कला कि ताकू आनिकी गोटे नाली फूलटीए दबो नाइटिंगेल निजर प्रचेष्टा जारी रखिला से गछ पाखु गला रोज ट्री पाखु गला दुईटी रोज ट्री पाखु गला ताकू फूल दबा पई रेड रोज दबा पई रिक्वेस्ट कला बट गछ मना कर देला इन इवन इफ रेड रोज ट्री भी ताकू मना कर देला कि मो पाखरे एई वर्ष किछि रेड रोज नाही मु देई परिबी नाही बट से रेड रोज ट्री ताकू गोटा वे बतई देला कि यू कैन मेक द रेड रोज by sacrificing your life, by giving your life blood or blood from your heart. जदि तू निजर हृदय रक्त और जीवन रक्त बिंदुटा को मते दे देबू तबे मु तते नाली गोलाप फूलटिए देबी एटा से नाइटिंगेल को गोलाप गछटिए कहिथला तो नाइटिंगेल से रेडी हे जाउछि कोन करिया पाई निजर लाइफ को सैक्रिफाइस करिवा पाई कहीं पिलाटीर प्रेमटा को सफल करने नाइटिंगेल रेडी हो जाऊँगी जोटा आम थर्ड यूनिट रे पढ़ी तो बर्तमान आम फोर्थ यूनिट रे आज वीडियो आम डिस्कशन करवा कौ प्रकार भाव में नाइटिंगेल निज जीवन को उत्सर्ग करुच्ची केमिति से निजर हृदय को गोटे कंटा सहित फुटेकी रखुची गोलाप गछर कंटा सहित निज हृदय को लगेकी रखुची एंड से हृदयर रक्त सबू से कंटा माध्यम देकी गछर वेन रे प्रवाहित होउची एंड से गछरे केमती मार्वेलस ब्यूटीफुल रेड रोज क्रिएट होउची आज रसी हमें वीडियो रे डिस्कशन करिबा तो से चैप्टर को जीवा पूर्व हमें देखिबा यूनिट 4 रो जोटा कि आज रो वीडियो अछि यूनिट 4 नाइटिंगेल एंड द रोज रो से थरा वार्म अप रे कोन लिखा अछि हमें देखिबा यूनिट 4 वार्म अप द नाइटिंगेल फ्लेw टू द रोज ट्री ग्रोइंग बीनीथ द स्टूडेंट्स डोर व्हेन द मून शोन इन द हेवens. Read the following unit of the story and observe how she had to suffer to get a red rose. तो नाइटिंगेल डिसाइड कर सारी निजर जीवन उत्सर्ग करने ता पूर्व नाइटिंगेल जो गछरे बसा बांधी ओक ट्री रे नाइटिंगेल कोटी बसा बांधी ओक ट्री रे गोटा बसा बांधी ओक ट्री नाइटिंगेल को रिक्वेस्ट कला गोटा मधुर संगीत शुणी देवाई तो बर्तमान ये वार्म अप लिखाई तो नाइटिंगेल फ्ल्यू करीगला मीन्स उड़ीगला जिते बड़े इवनिंग रे मून क्रिएट है मून लाइट आसीगला ओके चंद्र उदय है से समय रे नाइटिंगेल फ्ल्यू करीगला कोठी की रेड रोज ट्री पाखकू जो रेड रोज ट्रीटा से बालकर झरका तले हेइथला ओके एंड से संगीत गान करने को लगिला कौन है देखिबा आमे ई चैप्टर रे देखिबा केमिति नाइटिंगेल सफर करुछि मीन्स प्रॉब्लम फेस करुछि कष्ट फेस करुछि निजर जीवनटा को से हारुछि पिलार प्रेमटा को सफल्य करिवा पाई तो नाइटिंगेल सैक्रिफाइसेस हर लाइफ फॉर द सेक ऑफ स्टूडेंट्स लव ए स्टोरी विषय वस्तु पर आधारित होगी फोर्थ यूनिट अच्छी देखा ता लाइफ टाक केमती सैक्रिफाइस करुँची बर्तमान आम टेक्स्ट को जीवा टेक्स्ट रे देखिबा स्टोरीटा केमती डेवलप होची यूनिट 4 द टेक्स्ट एंड व्हेन द मून शोन इन द हेवens द नाइटिंगेल फ्लेw टू द रोज ट्री एंड सेट हर ब्रेस्ट अगेंस्ट द थॉर्न. All night long she sang with her breast against the thorn, and cold crystal moon leaned down and listened.
all night long she sang, and the thorn went deeper and deeper into her breast, and her lifeblood ebbed away from her. तो फ्रेंड्स जमती कि मु कहितली तुमको वार्म अप रे तेटी देखिबा नाइटिंगेल केमती सफर करूची. तो नाइटिंगेल जेमते बेले चंद्र उइला आकाश रे जते बेले मूनलाइट पड़िला से पळेगला कोठी की जाई की बसिला, जाई की रोज ट्री रे से जाई की बसिला एंड निजर हृदय को से रोज ट्री रो कंटा रे लगे दे की बसिला. ओके एंड ऑल नाइट से कौन करिया को लागिला संगीत गान करिया को लागिला, मधुर संगीत गान करिया को लागिला. आउ तार संगीतर मधुरता एते थिला कि जो क्रिस्टल मून चंद्र से भी तळु पळे आसिला तार संगीत सुनिबा पाई. ओके ऑल नाइट लॉन्ग शी sang and the thorn went deeper and deeper into her breast. राति सारा से संगीत गान करने को लगिला, एते मधुर संगीत गान करने को लगिला कि चंद्र भी तार संगीत सुनिया को लगिला एंड कंटाटी ता हृदय मध्य को आस्ते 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 प्रवेश करने को लगिला. तार जो जीवन रक्त जो थिला, तार रक्त बिंदु जो थिला से आस्ते आस्ते ता शरीर रु बाहर की गछर शिरा प्रशिरा रे प्रवेश करने को लगिला. बर्तमान आम नेक्स्ट पैराग्राफ को जीवा देखिबा. नेक्स्ट पैराग्राफ रे कौन अछि? She sang first of the birth of love in the heart of boy and girl, and on the topmost spray of the rose tree there blossomed a marvelous rose, petal following petal as song followed song. तो ये जिते बेले संगीत गान करने को लगिला नाइटिंगेल प्रथम संगीत टी से गान कला, जो संगीतटा कि गोटे बालक आउ गोटे बालिकार हृदय रे प्रेम संपर्क उत्पन्न कला बेली संगीत से गान करने को लगिला. ओके एंड जेमिति से प्रथम संगीत गान करने को लगिला गछर स्प्रे रे मीन्स कोमल डाल रे स्प्रे कहा जाए, गछर कोमल डाल को स्प्रे कहा जाए. गछर कोमल डाल रे गोलाप गछर कोमल डाल रे गोटे फूल प्रस्फुटित होबा को लगिला मार्वेलस रोज. ओके पेटाल फॉलोड पेटाल सेटा कौन थिला पाखुड़ा परे पाखुड़ा सजे हेकी थिला. बट इट वाज ए पेल वाज इट at first as the mist that throng over the river, but the tree cried to the nightingale to press closer against the thorn. Press closer, little nightingale, cried the tree, or the day will come before the rose is finished. Okay, तो जिते बेले से प्रथम गीत गान करिया को लागिला फूलटी प्रस्फुटित हैला, पेटाल परे पेटाल सजई हेगी थिला, किंतु से फूलटी कौन थिला पेल थिला. ओके सफा कलर मीन्स आम कहीपर ये व्हाइट कलर से फूलटी थिला. ओके एंड को प्रकार व्हाइट थिला जेमिति रिवर उपरे मिस्ट मिस्ट मैंने कुहुड़ीटा जेमिति थाए. ओके से प्रकार व्हाइटटा से थिला. नाइटिंगेल चित्कार नाइटिंगेल को गछ चित्कार करिकी कहिला कौन कहिला कि प्रेस क्लोजर लिटिल नाइटिंगेल, निज हृदयटा को आहुरी क्लोज प्रेस कर जेमिति कि कंटाटी तो हृदय भितर प्रवेश करिवो, अन्यथा दिन हे जीवो किंतु फूल तैयारी हेई परिबो नाही. So the nightingale pressed closer against the thorn, and louder grew her song, for she sang of the birth of passion in the soul of man and maid. ओके जेतेले गछ ताको चित्कार करी कहिला तो हृदय को आहुरी प्रेस कर क्लोज प्रेस कर. तो नाइटिंगेल सांगे सांगे कौन कला आहुरी पाख को नहीं गला ता हृदयटा को कंटा भीतर को प्रवेश करेला. ओके एंड जेते बेले कंटाटी ता हृदय रे पसिया को स्टार्ट कला प्रवेश करिया को स्टार्ट कला तार स्वरटी आहुरी जोर हवा को लागिला. ओके एंड से जो द्वितीय गीतटा गान करिया को लागिला से गीतटा थिला कि जणे पुरुष और जणे नारी, मेड मीन्स नारी, मेड मीन्स महिला. ओके मेड मीन्स नारी. तो पुरुष और नारी हृदय रे ओके प्रेम जात करिला भली संगीतटा को से गान करने को लागिला. And a delicate flush of pink came into the leaves of the rose, like the flush in the face of the bridegroom when he kisses the leaves of the bride. But the thorn had not yet reached her heart, so the rose's heart remained white, for only a nightingale's heart blood can crimson the heart of a
रोज। ओके तो नाइटिंगेल जिते बड़े सेकेंड गीतटी गान कला से समय रे से जो धड़ा थिला गोलाप फूल सेटा पिंक कलर रे कन्वर्ट हैला। ओके किंतु से बालकटा को गोलाप दरकार रेड रोज दरकार तो ये रोज रो कलर पिंक है तो से नाइटिंगेल पुणी ताकू चित्कार कला कौन कला सॉरी नाइटिंगेल आहुरी जोरे चित्कार करी गीत गाने लगिला कहीं थर्नटा तार हृदय रे आस्ते आस्ते प्रवेश करे किंतु हृदय कोर पार्ट रे सेटा प्रवेश करी नथिला कहीं हृदय कोर पार्ट रो रक्त ही से रेड रोज टाकू तैयारी करि परिबो। ओके एंड से रेड रोज रो कलर टाकू क्रिमसन करि परिबो। क्रिमसन माने लोहित रंग को क्रिमसन कहा जाए लोहित लाल रंग को क्रिमसन कहा जाए। नाइटिंगेल रो हृदय रो कोर पार्ट रो जो ब्लड टा सेटा ही तार कलर टाकू चेंज करि परिबो। नेक्स्ट पैराग्राफ को जीवा and the tree cried to the nightingale to press closer against the thorn. Press closer little nightingale, cried the tree, or the day will come before the rose is finished. नाइटिंगेल को गछ पुणी चेतई देला चित्कार करी कि हे नाइटिंगेल आहुरी क्लोज प्रेस कर तो हृदय को अन्यथा सकाळ हे जीव फुलटी हे परिबो नाही। So the nightingale pressed closer against the thorn and the thorn touched her heart and a fierce pang of pain shot through her. Bitter was the pain and wilder grew her song, for she sang of the love that is perfected by death, of the love that dies not in the tomb. Okay, नाइटिंगेल आहुरी निकटतर करिक निजर हृदयटा को क्लोजली प्रेस कला थर्न उपरे कंटा उपरे। ओके कंटाटा जेते भीतर को प्रवेश कला ता हृदय रे ता साउंडटा बीटर हवा गला ताको बहुत जोर कष्ट होबा लागिला कष्ट से फील कला बहुत कष्ट से फील कला। ओके तार गोटे फियर्स पैंग माने हठात ताको गोटे बहुत जोर जंत्रणा लागिला। ओके एंड तार वॉइस भी वाइल्डर हवा लागिला एंड ग्रीव हवा लागिला ता वॉइस भी आस्ते आस्ते जोर रे बढ़िया को लागिला। एंड से जो गीतटा शेष गीत गान कला सी सैंग ऑफ द लव दैट इज परफेक्टेड बाय डेथ of the love that dies not in the tomb. से जो संगीत गान कला सेटा मृत्यु ठारू आहुरी परफेक्टेड थिला से गीतटी। ओके जो गीतटी कि एई प्रेमर थिला जो प्रेम की टॉम रे सरीब नाही जो प्रेमटी समाधि रे न सरीवार प्रेमर और आमे कहि परिबा अमर प्रेमर से संगीत गान कला शेष संगीतटी गान कला। and the marvelous rose became crimson like the rose of the eastern sky. पश्चिम आकाश रे जेमिति लोहित कलर आसी जाए सूर्य अस्त बेले सेई कलर सेई लोहित कलर फुलटी कंप्लीटली हे जाइथिला। जो व्हाइट थिला फुलटी प्रथमे व्हाइट थिला तापरे पिंक हैला एंड वर्तमान से रेड रोज टा हे जाइथिला। But the nightingale's voice grew fainter and her little wings began to beat and her eyes became dim. Fainter and fainter grew her song and she felt something choking her in her throat. Okay, नाइटिंगेल जो वॉइस थिला से कौन हवा को लागिला से वॉइस फेंटर हवा को लागिला मीन्स क्षीण हवा को लागिला एंड तार से निजर डेणाटा को से बाड़ेवा को लागिला। ओके एंड ता वॉइस ता आखिटा आस्ते आस्ते डीम हवा को लागिला बंद हवा को लागिला। ओके फेंटर एंड फेंटर ग्रू हर सॉन्ग ता वॉइस रो स्वरटी आस्ते आस्ते कमिवा को लागिला। नाइटिंगेल अनुभव कला कि किछि जिनिस ता तंटी रे लागुछि ता माने नाइटिंगेल रो प्राणवायु उड़ीबा को आसी गलानी। नाइटिंगेल रो हृदय रो रक्तटी सिरा प्रसिरा रे प्रवाहित हो जाइछि गोलाप गछर एंड गोलापटी भी नाली हो जाइछि। एबे वर्तमान नाइटिंगेल रो विदाय नबार समय आसी जाई अछि। Then she sang one last burst of music. The red rose heard it and it trembled all with ecstasy and opened its petal to the cold morning air. Okay, कौन हैला नाइटिंगेल जेते बेले शेष संगीतटी गान कला से समय रे कौन हैला इट गिव्स ए लास्ट म्यूजिक जेते लास्ट म्यूजिक ता से गान कला ता वॉइस ता जेते लास्ट को बंद हैला से समय रे से गीतटा को रोज भी सुनिला। ओके एंड रोज कंप्लीटली कंप्लीट हो जाइतला। ये थरीबा को रोज ता कंप्लीटली खुशी रे एक्सटासी रे थरीबा को लागिला। मॉर्निंग रो एयर पाई की मॉर्निंग रो पवन पाई की से संपूर्ण भाव रे
थरिबाकू लागिला। Look, look, cried the tree, the rose is finished now, but the nightingale made no answer, for she was laying dead in the long grass with a thorn in her heart. Okay, गछटी चित्कार कला कला लुक लुक देख देख नाइटिंगेल देखे कि फ्लावर टा कंप्लीट हो जाइए, द रोज इज फिनिश्ड, फूल कंप्लीट हो जाइए, बट नाइटिंगेल आउ नथिला सुनिबा पाई, नाइटिंगेल किछि आंसर देला नहीं, कहीं ना नाइटिंगेल टी घास उपरे पड़ीला, ता हृदय रे कंटाटीए लागिथिला, तो नाइटिंगेल रे ठी प्राणवायु उड़ी जाइथिला। तो इथरु जानी पड़ला नाइटिंगेल पूर्वरु जानिथिला कि ये फूल पाई फूल तैयारी करने को हेले निज जीवन को उत्सर्ग करने को पड़ो, एटा जानिबा सत्वे भी से राजी हो जाइथिला, कहीं ना से भाविथिला कि मोर छोटिया हृदयटा को जदि साहाय्य मु लगे पारिबी, जदि मोर छोटिया हृदयटा को सैक्रिफाइस करिकी मनीषर हृदय को मिसई पारिबी, तेबे मो जीवनटे सार्थक हो जिवो। ए मनीषर भल पाइबाटा को से मिसईबा को जाईकी से निजर जीवनटा को उत्सर्ग करी देइथिला। तो बर्तमान आम जानिलु कि फूलटी कंप्लीट हो गला। नेक्स्ट वीडियो रे आम जानिबा से फूलटा को नहीं कि से यंग स्टूडेंट कौन कला, निजर बिलवेड पाखक नहीं कि गला कि नहीं।